अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई दोस्तों, वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं आपको अपनी बकरियों का शौक करवाता हूँ। ये पठ पैन बनी हुई है, अभी इसको 3 महीने हो गए हैं। ये भी, इसको भी 3 महीने हो गए हैं। ये बकरी अभी तैयार है सोने को। ये अभी मैंने 5 महीने पहले तीनों ने ली थी 33,000 रुपये की। एक ये है, ये गिफ्ट आया था। ये बकरा है, घर का है। ये छतरी है, न्यू ली थी 7,000 की। ये बकरा न्यू नहीं है, 17,000 का न्यू आया है। चेक करें और बताएं कैसा है। कुर्बानी के लिए है। ये होम ब्रीड है, घर के हैं बच्चे। ये फीमेल है, ये दोनों मेल हैं।